ऑलमोस्ट आम एयरपोर्ट रे पहुँची जाइए जाऊँ आमर एयरपोर्ट भीतर को बेंगलोर केम्पागोड़ा एयरपोर्ट 7:30 नुहे 7:15 पाखापाखि होती सकाल देखिपे केतकी भीड़ अच्छी टिके वेट करिया को पड़िबो एठी एज यू कैन सी oh we can cross the road सकाळो जति मो चलिली मो टोटाल एतिकी लाइफ रे भी चलेनी जोक्स अपार्ट गोटे जिन तो जना पड़ा मेट्रो से टिके भी शुएनी सो लेट्स कंटिन्यू हेलो फाइनली आम ओडिशा जावाई आमर अधा स्टेप कंप्लीट कर सारी बस जस्ट 2 hours of journey then we'll about to reach our home ओके बहुत भीड़ अच्छी मो होपफुली आपण मान सहित सिक्योरिटी चेक इन पर लाउंज एरिया रे पुणी थे देखा चलो बाय बाय तो ये आम जाऊँ सिक्योरिटी प्रोसेस कंप्लीट करने ये वीडियो तो अलाउ ना सिक्योरिटी प्रोसेस कंप्लीट है पुणी मुझे सहित देखा सका भी बहुत भीड़ अच्छी आमको सब प्रोसेस कंप्लीट कला परे भी ए भीड़ रे ये लगे ठिया को पड़ा बिकज आम आमर बैग टैग वेबसाइट रू डाउनलोड करके आणिलु से एज पर तंकर सिक्योरिटी चेक इन रे सेटा माने लागू होनी तो आमको ये बैग टैग बाहर करिया को पड़ो बैग टैग कहले बैग रे हमर जो इनफॉरमेशनटा आम अटैच करके माने हमर मेन हैंड बैग लगेज रे जोटा लगे भाई गजब तुम साइट रे अवेलेबल करो आम बाहर करके प्रिंट आउट बाहर कलु सो दैट विल सेव सम ऑफ आवर टाइम बट व्हाट्स द पॉइंट ये आउ थे सेम लाइन देखिए सबुठी देखिपे के लाइन अच्छे भीड़ अच्छे तो मनीष तो जल्दी जल्दी रे सब काम कंप्लीट करके आसला सो दैट टिके आमर प्लांट हिसाब रे हमें सही जगह बेटर टाइम स्पेंड कर पारियो बेसी टाइम स्पेंड कर पारियो बट अगेन लाइन जितेबाला भी एयरपोर्ट को आसुँच फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम टिके एटलिस्ट प्रायर नॉलेज रखिक आसतु या तो फिर को भी नॉलेजियस पर्सन सहित आसतु ना खालीटार आपणकर टाइम वेस्ट हम जमीक ये बहुत सारा काउंटर्स अच्छे माने एटीएम टाइप रो गोटे बोर्डिंग पास सेक्शन गोटे बैग टैग सेक्शन ये समस्ते था पचारे बतेदेवे बट इट्स बेटर कि आप निजे ही माने फाइंड आउट करेंगे कम पाई ना ये ऑफिशियल बहुत कम आ लोक बहुत बेसी सो मेक श्योर कि यू मस्ट नो द प्रायर थिंग सो सिक्योरिटी प्रोसेस सक्सेसफुली डन एवं आम जा टिके लाउंज एरिया और बाकी टिके मार्केट प्लेसेस अच्छी शॉपिंग मॉल बहुत सारा अच्छे एक्सप्लोर करवा मुझे तार वीडियोस देखी ये गोटे इनफॉरमेशन दबार अच्छे आपण मानक जे बैग टैगटा जदि आप ऑनलाइन बाहर करके आणुचंता काम दोनी आई गेस किछटा एयरपोर्ट रे सिस्टम अलग या तो फिर टाइम टू टाइम सिस्टम अलग अच्छे बिकज भुवनेश्वर एयरपोर्ट रे बैग टैग आम मु लास्ट ईयर काढ़ी आनी ऑनलाइन सेटा काम करते बट ये बैग टैग किसी कम आसलानी आमको आउ थे बैग टैग बाहर करने को पड़ा 15 मिनिट ऑफ वेस्टेज एनीवे लेट्स फाइंड आउट मु कौन इंटरेस्टिंग आपको देखिए पारुछि
এই প্লেস को आम जा now we can access the lounge. This is the lounge area. मो डायरेक्टली मोर प्लेस ऑक्युपाई करके आपण मान सहित कथा होची एटी एमती टिके भल फिल होनी लोक मैंने खाऊंट सो बसिक डायरेक्ट कथा होची मो पाखे टाइम कम ये एत सारा जिनस एक्सप्लोर करने माने आज सीरियसली टाइम कम पड़ जाव ये गोटे बड़ा जिनस मुझे देखेबी रियर व्यू करके देखा ये डायरेक्टली एरोप्लेन आमको शो अप होची तार टेकअप और लैंडिंग प्रोसेस प्रोबब्ली आम देखिपर लेट्स सी मो रियर कैमेरा आपण मन को देखा सो ब्यूटीफुल माय गुड लक गोटे एरोप्लेन टेकअप जस्ट करुची ये काफ़ी आइटम्स अच्छी सब देखा पॉसिबल नहीं मो मोर ब्रेकफास्ट प्लेट सहित फिर आपण मान सहित कथा अच्छे तो एमती किसी अच्छी मोर ब्रेकफास्ट प्लेट एटा चिकेन सॉसेज एटा पाव भाजी बट किसी अलग ना रही मोर मन नहीं रजत एटा कौन एटा पता नहीं एटा कौन किए जानी बतेबे कमेंट रे तम प्लेटा देखाओ टिके कौन आनीच कॉफी अलॉन्ग विथ देख लोभरे 3टा चिकेन छड़ा कि आनियार नहीं अलॉन्ग विथ आवर जूस रजत के लोभ तुम नॉन वेज को हाँ मुझे सीनेरी कैप्चर कर व्यस्त रजत खाइबार व्यस्त Hey. एटा से सेक्शन जो रजत खाइबा आनियार व्यस्त अलॉन्ग विथ सब खाइबा एमती के हम मुझे चा पीबे और टेस्ट करके बतेबे नहीं सिंस टी इज वन ऑफ माय फेवरेट ब्रेवरेज लाउंज सब खाइबा माइंड ब्लोइंग अच्छे माने सब रेस्टोरेंट सब फिका पड़ जाए परफेक्ट ऑयल परफेक्ट मसाला सब कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया पाव भाजी मत बहुत बढ़िया लगे आ गोटे पता नहीं से कौन थिला समथिंग लाइक ब्रेड भितर एमती चॉकलेट एंड कैरामेलाइज्ड एमती तार टॉपिंग थिला बहुत ही बढ़िया लगिला one more thing I can clearly say here that this is probably the best tea I have ever like tasted. आमे तारी भितरे गोटे कंट्रोल रूम रा गोटे कंट्रोल रूम को मूव कर के वाडवनी एटा डायरेक्टली कनेक्ट करोचे फ्लाइट को हमें जाइए सीट रे बसिकी मो पुणी आपण सहित कथा अच्छे अरे बाप रे मत लगिला ये सरी गला ये बहुत ही लंबा अच्छे सब जगह लाइन जिते बड़ जगह से लाइन फाइनाली आम आम सीट पाखक आसी जाइए सब सिक्योरिटी आ सब प्रोसेस कंप्लीट करके फ्लाइट फ्लाइट रो मजा ही अलग एबे आउ टिके टाइम पर 9:08 होइछे 9:40 आड़े हमर टेकअप अच्छे होपफुली मोर आशा अच्छे मु गोटे भल वीडियोटे कैप्चर करी तो आपण मैंने यही व्लॉग जोटा पड़ो पूरा वीडियोटा देखु आई होप कि मुझे जमती ट्रांजिशन जमती भाभी सब पकई पारि जब सब ठीक ठाक रहा
गोटे जिनस मु बताया भूल जाइए मुझे भी चाहूँगी वीडियो रे रहू ताकि मु पर देखिकी खुशी हेबी ये जो फ्लाइट आम आज जाऊँ रजतम यहाँ आमर जॉइंट रे फर्स्ट फ्लाइट तो ओबियसली मेमोरेबल वन या पर आम जो भी ट्रैवल करूँ दैट विल बी सेकेंड वन बट दिस ट्रिप विल बी मेमोरेबल फॉर अस। अब अपनी कुर्सी पर बैठे और ऑक्सीजन का रवाना शुरू करने के लिए ऐसे अपनी ओर खींचें। फ्लाइट देखियो पैसा दे जो पूरा एयरपोर्ट बुले से छाड़ तो फाइनली लैंड करके भुवनेश्वर एयरपोर्ट रे आम भागी भागी जाऊँ बैग कलेक्ट करूँ फिर जल्दी जल्दी ही आमको पुणी ट्रेन भी धरियार अच्छी तो मु आपण मान सहित पुणी टिके रेस्ट पाइले फिर कथा होचे गोटे यूट्यूबर दीटा जिन इंपोर्टाट थाए फर्स्ट हूँ फुटेज और सेकेंड हूँ वाईफाई दीटा जाक ही अवेलेबल अच्छे ये तो मोर तो पूरा चांदी चांदी चलो देखा जाओ मो दीटा वीडियो अपलोड रे पकई के स्पीड रे होचे मो थे वाईफाई मत चेक करने पड़ो रज जल्दी जल्दी पूरा जाकि बैग कलेक्ट कर व्यस्त कहीं पूरा कैब टू कैब शेड्यूल अच्छी एठू बाहर फिर कैब बुक करूँ पुणी जबार अच्छी मोर मैंने आम रिलेटिव का घर को भी जबार अच्छी तापर पुणी आम ये रेलवे स्टेशन भी जीवु तो बहुत ही मु क्विकली देखिए दूसरी यार गोटे ओवरव्यू मोर हॉस्पिट लोक मान पुणी मुझे सहित डायरेक्ट ट्रेन नहीं कथा हो। सो दिस इज द व्यू ऑफ आवर भुवनेश्वर एयरपोर्ट बहुत ही खुशी लगुच ओडिशा आसिकिना ओके बहुत दिन पर एमती ओडिया देखिकिना भी बहुत खुशी लगुच थाए ना गोटे निजर अलग ही एटा गोटे आमर फेमस जिनस कमी गलानी नहीं 12 मीटर अच्छी
କମିଗଲାଣି ଟିକେ ଆଗରୁ ଯେତେ ଥିଲା ସେପଟେ ବି ସୁଇଫ୍ଟ ବହୁତ ଚାଲିଛି ଆମର ଏୟାରପୋର୍ଟଟା ବହୁତ ଭଲ କ'ଣ ଫ୍ଲାଇଟ୍ର ରାସ୍ତାର ଗୋଟେ ଅଲଗା ସିନ୍ ଟ୍ରେନ୍ ରାସ୍ତାର ଅଲଗା ସିନ୍ ସବୁକୁ ଆମେ ରେସ୍ପେକ୍ଟ କରିବା କଥା ଟ୍ରେନ୍ ନଥିଲେ ନା ଆମେ ଚଳିପାରିବା ନା ଫ୍ଲାଇଟ୍ ନଥିଲେ ଆମେ ଚଳିପାରିବା ଆଉ ଅପଡେଟ୍ ନ କଲା ବେଳକୁ ଲୋକ ଭାବୁଛନ୍ତି ଆମେ ଫ୍ଲାଇଟ୍ରୁ ଏବେ ତ ଫ୍ଲାଇଟ୍ରୁ ହିଁ ଓହ୍ଲେଇନୁ ମୋ ମା କଲ୍ କରିକିନା ମୋତେ ମାନେ କହିଲା ତୁ କେଉଁଠି ଅଛୁ ଫ୍ଲାଇଟ୍ରୁ ଏବେ ତ ଓହ୍ଲେଇନୁ ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଅପଡେଟ୍ କି ଆମେ ଫ୍ଲାଇଟ୍ରୁ ଓହ୍ଲେଇ ଯାଇଛୁ फाइनाली आम राउरकेला स्टेशन रे स्टेशनटा कौन देखेबे भल कथा कौच खुशी लगे यहाँ ये वाईफाईटा कनेक्ट हो गला देखा जाऊ केते देरी मुझे रोचे आ इंटरनेट फायदा उठाऊँच वीडियो अपलोड करने होपफुली अपलोड करके ही जीवे आज आज फ्री इंटरनेट रे आपण माने वीडियो देखिए गोटे वीडियो तो एटलिस्ट पूरा रेलवे डिपार्टमेंट बदलत रे आपण माने देखिए